Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I welcome you to the second class of calculus on 19 October 2020. So, in the last class, we looked at the polynomial function, we looked at the degree of a function, and we saw different type of equations in which we looked at the constant function, a linear function and a quadratic function. So right now we are going to see how can you solve two equations, right? How can you solve quotients of an equation? Let's do it. So हमारे पास जब भी कोई function होता है तो हम उसको sum कर सकते हैं, या फिर हम उसका डिफरेंस कंप्यूट कर सकते हैं, और प्रोडक्ट कंप्यूट कर सकते हैं, एंड यू कैन आल्सो डू द क्वोशेंट ऑफ अ फंक्शन. सो सम कैसे आप कंप्यूट करते हैं? सो सम कंप्यूट करने का मतलब है एफ प्लस जी, डिफरेंस इन एफ माइनस जी. मल्टीप्लीकेशन का मतलब है एफ स्टेरिक जी, कोशेंट इज एफ डिवाइडेड बाय जी. सो इफ आई हैव अ फंक्शन व्हिच एफ ऑफ एफ प्लस जी इनटू एक्स, सो दिस इज इक्वल टू एफ ऑफ एक्स प्लस जी ऑफ एक्स. और अगर मेरे पास एक फंक्शन दिया है एफ माइनस जी ऑफ एक्स, सो दिस बिकम्स एफ ऑफ एक्स माइनस g of x. If I have f, I have to multiply f with g of x. This becomes f of x into g of x, or f by g of x is equal to f of x divided by g of x. काफी देर ना समझा. मैं हूँ देखा मैं बेटा, ये अपने माइक को म्यूट कर दें, जब आपको कोई सवाल हो तो मैसेज कुछ. ओके, लेट्स सॉल्व आवर फंक्शन एंड दिस डिजर्वेड ड्यू. लेट्स सॉल्व दिस वन. So let's say I have a function which is f of x is equal to under root of 4 minus x square, and g of x is equal to 3x plus 1. We have to compute its sum and then difference. Third, we have to computed product, और fourth में हमें compute करते हैं इसका quotient. And also we have to specify the domain of each. We have to specify the domain of. So let's see how can we compute the domain of this function. So सबसे पहले हम देखते हैं इसकी domain कैसे आप compute करें. So function f of x is equal to 4 minus x square, 4 under the root, right? So sir, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. सर मैं मोहम्मद हाशिम हूँ सर जी, नेट का मसला था इस वजह से अभी आया. ओके, ये मैं बेटा इसके बाद आपके एड्रेस का बताता हूँ. सो अब वी हैव टू कंप्यूट द डोमेन ऑफ दिस फंक्शन. सो इफ यू सी, इफ आई पुट डोमेन क्या होती है जहां पे इसको कन्वर्ज करना चाहिए, द वैल्यू शुड बी विद इन द रियल रेंज. सो इफ यू पुट एनी वैल्यू इनटू दिस फंक्शन,
आपकी आवाज क्लियर नहीं है, समझ नहीं आ रही आप क्या कह रहे हैं। बाकी लोगों को मेरी आवाज क्लियर नहीं आ रही? कट रही है सर आपकी आवाज। यस सर, नहीं आ रही। एक मिनट है, कट कट क्या आ रही है आपके सर? ऑलराइट, सो if I have a function which is f of x is equal to under root of 4 minus x and we have to compute, इसकी हमने डोमेन कंप्यूट करनी है। डोमेन वो वाली होती है जिसके अंदर आपका फंक्शन कन्वर्ज कर रहा हो। अब इस फंक्शन की कन्वर्जेंस कहां पे स्टार्ट होती है? लेट्स से आई पुट अ वैल्यू ऑफ -3 इनटू दिस, राइट? सो -3 डाल के देखते हैं इसमें क्या होगा। सो इफ आई पुट -3 एफ ऑफ एक्स इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ 4, -3 का स्क्वायर करें तो क्या बन जाता है आपके पास? 9। सो दिस बिकम्स एन imaginary number. Why? Because 4 minus 9 is equal to negative of a number. Ek minute class.
sorry, we were looking at the difference. We are looking at the range of the function, domain and range. I'm sorry for the center delay. Achha ji. So we were looking at f of x. Awaaz aa rahi hai sab logon ko meri? Ji sir. Okay. F of x is equal to 4 minus 9. So let's solve this out. This becomes minus 5. Whereas if I look, I know under root of minus 1 is equal to iota. Right? ये हमें ऑलरेडी पता है कि माइनस वन का अंडर रूट आयोटा के बराबर होता है. सो दिस बिकम्स आयोटा अंडर रूट 5. दिस इज नॉट अ रियल नंबर एंड सो दैट्स व्हाई वी कैन से दिस डज नॉट कम्स इन दिस कैटेगरी. सो लेट्स डाउन कन्वर्टेड. माइनस 3 से अब इसे ले जाते हैं माइनस 2 के ऊपर. सो एफ ऑफ एक्स बिकम्स equivalent to 4 minus 4, which is under root of 0, which is a legitimate number. And this is, aur yaad rakhein ki kisi bhi equation ka solution exist karta hai jab wo equation f of x is equivalent to 0 ke barabar ho jati hai. To ye wo wala point hota hai jahan pe equation ka solution exist kar raha hota hai. So hame pata lag gaya ki ye iska solution kahan pe exist kar raha hai. 2 pe एग्जिस्टेंस इसकी आ रही है. राइट. सो द नंबर सो द डोमेन स्टार्ट्स फ्रॉम माइनस 2. सो लेट्स फाइंड आउट द अदर पार्ट ऑफ द डोमेन. यहां तक काम. Okay, so we know that this starts from 2. So going ahead, this will converge till the point 2, and the second point will become. इसको अब अगला test कर देते हैं 2 के ऊपर. So f of x is equivalent to 2. So 4 minus अब x की value क्या है? पहले हमने इसको नहीं नजर आ रहा. पहले हमने इसको check किया था. इससे previously check किया था. नजर नहीं आ रहा. लाइट आ रहा है सर, अभी आ रहा है. अच्छा एक सेकंड, मैं इसको थोड़ा सा नीचे कर लेता हूं. ये लो x की वैल्यू. अब ठीक है, यहां पे नजर आ रहा है? यस सर. ओके, व्हेन द वैल्यू ऑफ x इज इक्वल, वी टेस्टेड दिस प्रीवियसली, व्हेन द वैल्यू ऑफ x इज इक्वल टू माइनस 2. नाउ if I say now the value of x is equivalent to 2, let's test this on the value of x is equal to 2. So f of x is equivalent to under root of 4 minus 2 square. So this becomes under root of 4 minus 4, which is equivalent to under root of 0. So this is also a legitimate solution of this equation. So I can say that the domain of this function starts from minus 2 and it should be less than 2. So ye iski domain function ki aa jayegi. Theek hai ji. I hope that you are clear till this point. Kisi ka koi sawal hai yahan tak to mere se puchho domain ke bare mein. Clear hai sir. Okay, let's go ahead and let's calculate the sum of the function. Hum do functions ko sum karke dekhte hain ki iska sum ki form क्या होगी. सो द सम फॉर्म ऑफ दीज टू. सो आई एम रिमूविंग दिस नाउ. यानी माइनस 2 इंक्लूडेड होगा इसके अंदर? माइनस 2 यस, माइनस 2 मैंने क्या इसमें लिखा है, ये देखो माइनस 2 से x और से टिल पॉजिटिव 2. सो दिस इज लेस देन एंड इक्वल टू. सो इसका मतलब ये है कि जो 2 है वो इसका पार्ट है. अगर ये इक्वल टू का साइन ना है ना, ये देखो बेटा, अगर सिर्फ यह है तो इसका मतलब है, अगर यूं करके मैं लिखता तो फिर मैं इसको अगर नंबर रे पर रिप्रेजेंट करूं तो नंबर रे पे इसकी रिप्रेजेंटेशन यू थी. ये देखें जी, माइनस 2 प्लस 2 और ये एक्स. सो दिस इज व्हाट, दिस इज
अब ओपन इंटरवल, अगर मैं इस सिंबल को लिख रहा होता था इस फॉर्म में, अगर मैं यहाँ पे इक्वल टू का साइन डाल दूं और यहाँ पे भी इक्वल टू का साइन डाल दूं, तो फिर क्या ये हो जाएगा, ये जो क्लोज, ये जो ब्रैकेट्स है ना, अब ये आ जाएंगे आपके स्क्वायर ब्रैकेट्स, स्क्वायर ब्रैकेट्स आ स्क्वायर ब्रैकेट, यस ठीक है. सो सो टू इज अ पार्ट ऑफ दिस स्ट्रेटेजी. ऑलराइट, नाउ लेट्स सॉल्व कि अगर हमने दो फंक्शंस दिए तो उसको हम कैलकुलेट कैसे, सम कैसे कैलकुलेट करते हैं, और फिर उसकी डोमेन भी देख लेते हैं कि डोमेन क्या होगी. सो नॉर्मल केसेस में डोमेन सम में चेंज नहीं हो रही होती. सो द सम व्हिच इज एफ ऑफ एक्स प्लस जी ऑफ एक्स इज इक्वलेंट टू अंडर रूट ऑफ 4 माइनस एक्स स्क्वेयर प्लस 3x प्लस 1. This is the sum form which is basically ये क्या चीज, f of x plus g of x. पहले एक टर्म और आना चाहिए यार, f plus g of x is actually equal to f of x plus g of x is equal into this. ये इसमें इन दो फंक्शंस का सम आ गया. और इनका अगर डिफरेंस लेना है तो डिफरेंस कैसे लेंगे, f माइनस जी ऑफ एक्स इज इक्वल टू एफ ऑफ एक्स माइनस जी ऑफ एक्स, सो विच इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ 4 माइनस एक्स स्क्वेयर. दिस इज 3x प्लस 1 विद अ नेगेटिव साइन. सो व्हेन यू ओपन दिस अप, दिस बिकम्स अंडर रूट ऑफ 4 माइनस एक्स स्क्वेयर माइनस 3x माइनस 1. राइट, सो दिस इज द डिफरेंस फॉर्म. सो इसकी मल्टीप्लीकेटिव फॉर्म क्या होगी, वन एफ ऑफ एक्स मल्टीप्लाई विद जी ऑफ एक्स, सो दिस इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ 4 माइनस एक्स स्क्वेयर मल्टीप्लाई विद 3x माइनस 1. दिस इज द मल्टीप्लीकेटिव फॉर्म ऑफ दिस फंक्शन. ठीक है, अच्छा इन तीनों फॉर्म्स का जो सम फॉर्म थी, जो आपके पास सम के अलावा डिफरेंस फॉर्म थी और मल्टीप्लीकेटिव फॉर्म थी, इन तीनों फॉर्म्स में इसकी डोमेन सेम है, देयर इज नो चेंज इन द डोमेन. सो हमने क्या क्या चीज देखी, हमने सम देख लिया, वी सॉ डिफरेंस फॉर्म, वी सॉ प्रोडक्ट फॉर्म, एंड लेट्स सी द क्वेश्चन फॉर्म. और हम क्वेश्चन फॉर्म में इसका दोबारा से डोमेन भी कैलकुलेट करते हैं. सो द क्वोशेंट फॉर्म व्हिच इज एफ ऑफ एक्स डिवाइडेड बाय जी ऑफ एक्स इज इक्वलेंट टू अंडर रूट ऑफ 4 माइनस एक्स स्क्वायर डिवाइडेड बाय 3x प्लस 1. लेट्स कैलकुलेट द डोमेन इन दिस केस, के व्हाट विल बी द वैलिड डोमेन फॉर दिस. So, याद रखें इस केस में आपके पास, हमें ये पहले पता है कि हम इसकी डोमेन कैलकुलेट कर चुके हैं. सिर्फ इस डोमेन में एक वेरिएबल नहीं आएगा, वो वेरिएबल कौन सा है जहां पे आके इसकी वैल्यू क्या हो जाए, जीरो के इक्वलेंट हो जाए. सो ये कौन सी ऐसी चीज है जहां पे आके 3x प्लस 1 इक्वल टू 0 हो जाए, माइनस 1 ओवर 3. यस एग्जैक्टली, लेट्स कैलकुलेट दिस आउट. 3x equal to minus 1, x is equal to minus 1 by 3. Right? So this will include all the things other than comma, where x cannot be equal to 1 by 3. ये इसका domain solution हो जाएगा. ठीक हो गया जी, यहां तक इज इट क्लियर टू यू, एनी क्वेश्चन टिल दिस पॉइंट, किसी बच्चे का यहां तक सवाल हो डोमेन से रिलेटिंग टू फंक्शंस के बारे में. ओके, लेट्स गो अहेड, लेट्स सॉल्व दैट लास्ट टॉपिक फॉर टुडे. So,
just a moment. Okay, let's see now the composite form. So composite functions kya hote hain? कंपोज का पहले किसी ने नाम सुने? पौधों में हम कंपोज बना के डालते हैं या कंपोजिट बना के डालते हैं, जो खाद होती है ना उसको भी कंपोजिट कहते हैं। किसी ने पहले इस चीज का नाम सुने? सर कंबाइन फंक्शंस होते हैं, दो फंक्शंस कंबाइन फंक्शन। सो कंपोजिट, कंपोजिट में क्या होता है कि आप एक एक चीज के रिजल्ट को दूसरे फंक्शन में पोस्ट करते हैं। या पौधों के अंदर कंपोज बनाते हैं तो व्हाट यू डू, यू मेक, आप खाद बनाते हैं और उस खाद को एक जगह बना के दूसरी जगह ट्रांसफर कर देते हैं। अल्टीमेटली आपको इफेक्ट मिलता है, एक प्लांट अच्छा सा ग्रो हुआ, राइट। सो एक चीज के इफेक्ट को दूसरे के अंदर ऐड करने को हम कहते हैं आपका कंपोजिट फंक्शन। कंपोजिट फंक्शन की मैथ्स में जो डेफिनेशन होती है, विच इज एफ सर्कल जी ऑफ एक्स is equal to f into g of x के equivalent होती है। याद रखें कि f circle g cannot be equivalent to g circle f, ये याद रखनी है आपने बात, ठीक है। ये commutative property hold नहीं करता composite function। Let's see one of the example of this composite function. So my pass f of x hai, f of x is equivalent to x square minus 1 and g of x is equal to, so f of x is equal to x square minus 1 and g of x is equivalent to 3x plus 5 ke equivalent hai. So we have to find out a part में find करने f circle g of x and domain for f circle g. All right. So हमें already पता है कि f circle g किस चीज के equivalent होता है। f circle g is basically equivalent to f is evaluated with g of x के ऊपर इसको evaluate करते हैं, तो this becomes your composite functions. All right, let's evaluate this out. So what we will do, we will going to post the value of g of x into f of x. So f of x is now basically evaluated at f of x. अब इसका मतलब है कि evaluate हो रहा है with g of x. G of x की हमारे पास value क्या दी हुई है? 3x, 3x plus 5. So following this out, इसका मतलब ये है कि हमारे पास f of x की value क्या थी? X square minus 1. So जहां जहां पे x f of x हमें ऑलरेडी पता है इसकी इक्विवेलेंट है x स्क्वायर माइनस 1 के। सो अब मैं इस f of x की जगह इसे कह रहा हूं, नाउ दिस f of x बिकम्स 3x प्लस 5, सो दिस बिकम्स बेसिकली इक्विवेलेंट टू 3x, जहां पे x आएगा उसकी जगह ये सारी टर्म आ जाएगी, सो दिस इज 3x प्लस 5 होल स्क्वायर माइनस 1। सो ओपनिंग दिस अप, दिस बिकम्स 9x square plus 25 plus 5 threes are 15, 15 into 2 is 30 minus 1. ये किसी के equivalent होता है, a plus b whole square is equal to a square plus b square plus 2a into b. So x नहीं आएगा सर 30 के साथ? हाँ नहीं, 30 के साथ x नहीं आएगा, 3x a square plus b square plus 2ab. Yes, we have x over here. So eventually now we have
नाइन, मैं इसको रीअरेंज कर रहा हूं, 9x² + 30x + 25 - 1, सो दिस बिकम्स 9x² + 30x + 24. दिस इज बेसिकली द सॉल्यूशन ऑफ एफ सर्कल जी ऑफ एक्स के इक्विवेलेंट, ठीक है जी, और आप इसकी डोमेन भी फाइंड आउट कर सकते हैं. डोमेन इसकी क्या है, इफ आई सी दिस हैज अ डोमेन फ्रॉम, इसमें कोई नेगेटिव का नंबर नहीं है, सो द डोमेन इज फ्रॉम माइनस इनफिनिटी टिल पॉजिटिव इनफिनिटी के ऊपर ये इसकी डोमेन आ रही होगी, ठीक है. आई होप दैट दिस इज नाउ क्लियर टू एवरीवन. इसका एक वाइस वर्सा पार्ट सॉल्व करते हैं. वी सॉल्व दिस नाउ फॉर जी सर्कल, जी सर्कल एफ ऑफ एक्स के लिए इसको सॉल्व करते हैं. सो नाउ सॉल्विंग दिस फॉर जी सर्कल एफ ऑफ एक्स, नाउ सॉल्विंग दिस फॉर, अब इसको हम सॉल्व करते हैं, जी सर्कल एफ, ओके दिस इज जी सर्कल एफ ऑफ एक्स के लिए इसको सॉल्व करते हैं. अच्छा जी की वैल्यू क्या है हमारे पास, ओके एफ वॉज एफ ऑफ एक्स इज इक्वलेंट टू x² - 1 एंड जी ऑफ एक्स इज इक्वलेंट टू 3x + 5. सो जी सर्कल एक्स का मतलब है g circle of f is equivalent to g is evaluated with f of x, right? So iska matlab hai ki wherever we have x and a g, this is being replaced with this. So g of x is now equivalent to x² - 1 ke equivalent aa jati hai, and this becomes, iska matlab hai g mere paas originally dekhi kya tha, g of x tha 3x + 5, और आपके पास अब g विद f of x क्या आ जाएगा, जहां जहां पे x है उसको हम चेंज ओवर कर देंगे x² - 1 से. सो 3 × x² - 1 + 5, सो दिस बिकम्स 3x² - 3 + 5, सो दिस इज इक्वलेंट टू 3x² + 2. So this is g circle of f. So see the sum. इन दोनों चीजों को देखे कि g f circle g is not equal to g circle f of x, and this is called as your composite functions as well. ठीक है जी, किसी का यहां से कोई सवाल हो तो मेरे से आप पूछ सकते हैं. जो मैंने आपसे सवाल पूछा था वो कहाँ पे सॉल्व, कहाँ पूछूँ आपसे? हाँ अच्छा बेटा, I'll try कि मैम अब मुझे बताएं, मैं जरा ये क्लास खत्म कर लूँ, now I'll take your query, ठीक है? ठीक है सर. इसी बच्चे का इसके अलावा कोई और क्वेश्चन है इस जो आज का लेक्चर, उसमें से कोई क्वेश्चन है? क्लियर है सर. ओके, आई एक्सपेक्ट के सारे लोग ना ये प्रॉब्लम सॉल्व करें, ये मैं आपको बता रहा हूँ, which is f circle g, ये इस प्रॉब्लम को ना आपने एज अ प्रैक्टिस के तौर पे सॉल्व करना है. बहुत इजी प्रॉब्लम सेट है, सॉल्यूशन भी बुक में है, लेकिन सॉल्व इट योरसेल्फ. f of x is equal to x² - 16 and g of x is equal to √x, and you have to evaluate, आपने इसमें एवेल्यूएट करना है एफ सर्कल जी को, और आपने एवेल्यूएट करना है जी सर्कल, सॉरी यू हैव टू एवेल्यूएट जी सर्कल एफ को. ठीक, ओके जी, ओके जी, दैट इज इट फॉर टुडेज क्लास. थैंक यू सो मच. मैं आई जस्ट अपलोड द लेक्चर्स, एक दफा अटेंडेंस मुझे दोबारा से बता दे, मैं अटेंडेंस बोल रहा हूँ. सर क्वेश्चन नजर नहीं आ रहा पीछे. जी ये
सायरा बीबी, सायरा बीबी, फैजान अली प्रेजेंट सर, मोहम्मद अकरम, यस सर, हमाद महमूद प्रेजेंट सर, हाफिज मुइज अली, मोहम्मद वलीद, मोहम्मद इब्राहिम, मोहम्मद नसरुल्ला प्रेजेंट सर, मोहम्मद इब्राहिम प्रेजेंट, ओके, अशर, अशर अंसारी, अशर अंसारी, तालिब हुसैन प्रेजेंट सर, तला नसीर, तला नसीर, बाजी अजमत, मोहम्मद फैजान, मोहम्मद फैजान, अदीम बिन आतिफ, अदीम बिन आतिफ, शहबाज अहमद प्रेजेंट सर, अदीम प्रेजेंट, मोहम्मद अम्मार राजा प्रेजेंट सर, मोहम्मद बिलाल याहिया जी सर, ज़ुरफ़शान खालिद प्रेजेंट सर, आजरा बीबी प्रेजेंट सर, अमीर आदम सत्ती प्रेजेंट सर, शाज़ेब अली मिर्ज़ा, शांजा शकील प्रेजेंट, मोहम्मद उमर फारूक, उमर फारूक, हाफिज अब्दुल वदूद, फरुख नूर खान प्रेजेंट सर, प्रेजेंट, ओके प्रेजेंट, राजा दानिश अली यस सर, सैयद हमजा वकास प्रेजेंट, मोहम्मद दानियाल प्रेजेंट सर, दानिया अयूब, सुमैया बशीर प्रेजेंट सर, आसमा नजीर, आसमा नजीर में प्रेजेंट सर, अमीर प्रेजेंट सर, मोहम्मद एहसन रिजवान, एहसन अहमद वसीम प्रेजेंट, ठीक है मैं लगा दी बेटा, मोहम्मद एहसन रिजवान, तालिब हुसैन, शजिया गिलानी प्रेजेंट सर, प्रेजेंट सर, मोहम्मद अब्दुल हसन यस सर, मोहम्मद वारिस यस सर, मोहम्मद वारिस राबिया जहांगीर प्रेजेंट सर, मोहम्मद अवैस, मोहम्मद हाशिर प्रेजेंट सर, मोहम्मद हाशिर अभी आपने अटेंडेंस बोली है यस सर, प्रेजेंट सर, मोहम्मद अदनान प्रेजेंट सर, ओके ओके जी, थैंक यू सो मच, दैट इज इट फॉर टुडे, वी विल इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट क्लास वी विल हैव अ क्विज, ठीक है, और मैं सर हो गया एलएमएस के ऊपर जो है ना आपका वो भी बना दूंगा आज असाइनमेंट, ठीक है सर, क्विज में क्या-क्या इंक्लूड होगा, क्विज में अभी तक जो हमने पढ़ा है फंक्शंस के बारे में होगा, फंक्शंस को इवैल्यूएट करना, नंबर पे रिप्रेजेंट करना, डिस्टेंस, मिड पॉइंट, और फिर आपके और क्या चीजें हमने कवर की है, स्लोप, स्लोप्स, स्लोप, स्लोप कवर की है, तीन स्लोप की फॉर्म्स, स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म, पॉइंट स्लोप फॉर्म, और स्लोप की तीन प्रॉपर्टीज कवर की है, ठीक है, आई विल आस्क द बेसिक क्वेश्चन, आई जस्ट वांट टू हैव अ नॉलेज सर, इसमें एक जी जी सर क्वेश्चन एक समझ नहीं आया, वो जो